दूर किसी जंगल में एक टुनटुनी नाम की चिड़िया अपनी सास के साथ रहती थी। टुनटुनी का पति टुन्नू चिड़ा अंडे बेचा करता था। अरे ओ टुनटुनी, सुबह हो गई, जाओ जाकर मुर्गियों के अंडे इकट्ठा कर लो, तब तक मैं मुंह हाथ धोकर आता हूँ। ठीक है जी, मैं जा रही हूँ। मैंने किचन में आपके लिए रात में रोटियां बना के रखी हैं, उसे तुम खा लेना। टुनटुनी चिड़िया मुर्गियों के अंडे इकट्ठा करने के लिए बाड़े में जाती है। जैसे ही दरवाजा खोलती है, वहाँ से एक बिल्ली निकलकर भागती है। हाय दैया, ये बिल्ली कैसे मेरे बाड़ी में आ गई? मैंने रात में तो ठीक ठाक से देखकर बंद किया था। हे भगवान, ये क्या हो गया? यहाँ तो सारी मुर्गियाँ मरी पड़ी हैं। हे भगवान, अब क्या होगा? टुन्नू जी जल्दी आइए इधर, हम तो बर्बाद हो गए। एक बिल्ली अपने बाड़े में घुसी थी, उसने सारी मुर्गियों को मार डाला। टुनटुनी चिड़िया की रोने की आवाज़ सुनकर टुन्नू चिड़ा वहाँ पर आता है। ये क्या हो गया टुनटुनी? ये मुर्गियाँ सारी कैसे मर गईं? मुर्गियों को दाना पानी तो तुम देती हो, दरवाजा तुम ठीक से बंद करती हो। ये क्या हो गया? मैं लाला तोते का कर्ज कैसे दूंगा? हाय, ये क्या हो गया? तभी अचानक टुन्नू चिड़ा बेहोश हो जाता है और उसकी मौत हो जाती है। आपको क्या हो गया जी? कुछ बोलिए तो। माँ जी देखिए ना, इन्हें क्या हो गया? हमारी तो दुनिया ही उजड़ गई। दूसरी तरफ कालू कौवा ये सब देखकर बहुत खुश होता है और अपनी पत्नी से कहता है, बड़ा आया था मुझसे मुकाबला करने। तेरी अकल की तो दास देनी पड़ेगी सुंदरी। तेरी मौसी ने तो कमाल कर दिया। मेरी मुर्गियों के अंडे तो कोई खरीदता ही नहीं था। बड़ा आया था। अरे, मैंने मौसी से कहकर टुन्नू की सारी मुर्गियों को मरवा डाला और इसी कारण टुन्नू भी मर गया। अब तुम्हारा रास्ता साफ है, खूब अंडे बेचो, हाँ नहीं तो। धीरे धीरे समय गुजरने लगता है। एक दिन टुनटुनी नदी पर पानी पीने जाती है तो देखती है उसे एक घायल बाबा बाज मिलता है। पानी पानी, कोई तो मुझे पानी पिला दो। बाबा क्या हुआ? आप परेशान मत होइए, मैं अभी आपको पानी पिलाती हूँ। फिर टुनटुनी नदी से पानी लाती है और बूढ़े बाज बाबा को पिलाती है। बूढ़े बाज बाबा पानी पीकर कहते हैं, मैं एक जादूगर हूँ। मुझे एक दुष्ट बिल्ली ने घायल कर दिया था। तुमने मुझे पानी पिलाकर मेरी जान बचाई है। तुम मुझे परेशान लग रही हो, क्या बात है? फिर टुनटुनी चिड़िया उस जादूगर बाबा बाज को सारी बात बताती है। बाबा, इस दुनिया में मेरे पति अब नहीं रहे। मैं अपनी सास के साथ रहती हूँ और मेहनत मजदूरी करके अपना गुजर बसर करती हूँ। तुम्हारी ये दुख भरी कहानी सुनकर मुझे बहुत दुख हुआ। मैं तुम्हारे पति को वापस तो नहीं ला सकता हूँ, पर तुम्हारी मदद जरूर कर सकता हूँ। ये लो, ये जादुई अंडे हैं, इन्हें अपने खेत में लगा देना। तुम्हारे सारे कष्ट दूर हो जाएंगे। आपका बहुत बहुत धन्यवाद बाबा, मैं आपका ये एहसान जिंदगी भर नहीं भूलूंगी। फिर टुनटुनी चिड़िया वो अंडे लाकर अपने घर के आंगन में बो देती है। अगले दिन उसके खुशी का ठिकाना नहीं रहता है। उसके खेत में बहुत सारे अंडे लगे थे। उसे बेचकर वो बहुत ही अमीर हो जाती है और अपने सास के साथ खुशी खुशी से रहने लगती है।